अस्सलाम वालेकुम मेरे वीरो भराओ, की हाल है तेरा? ठीक हो? सेहत तबीयत ठीक ने? अज का ब्लॉग भाईजान तेन दिखा रहे हैं। मुंजी लगी सी जी, इधर एक डेरे ते आए थे, मामे के भतीजे ने है भाईजान। इधर एक नवा सिस्टम देखो, बच्चे कुत्ती नूं चुंग रहे हैं, दुध पी रहे हैं। ठीक हो गया। तो यह जनाब नवा सिस्टम, दो प्लेटां लगियां हुई भाईजान, तो छोटा जिहा पंप लग्या होया एक। ठीक है, मुंजी पाल रहे हैं ये दो प्लेटां ने, इन्हां दे नाल ही है कुत्ती है, ते नाल देखो किन्ने बच्चे ने, 3 बच्चे ने ते। ठीक हो गया। तो यह जनाब यह पंप लग्या खड़ा जी, यह देखो यह प्लेटां, यह पंप, यह जनाब टूटी चल रही, सारा दिन चलती रहती है सोलर प्लेटां। ठीक हो गया जी। यदा हम असीं कद्दू करना, अल्लाह खैर रखे। तो यह अपना ड्राइवर भी इत्थे बैठा है, मामा जी भी बैठे ने, चौधरी आसफ साहब भी बैठे ने, तो वह पर मामे का बेली टुरिया आंदा है, और ट्रैक्टर खड़ा है साडा। तो यह भाईजान अगे फैसलाबाद रोड चल रहा है, तो यदा कद्दू करना है इंशाअल्लाह ताला। तैनूं ट्रैक्टर वड़ेगा विच, उस टाइम तैनूं जनाब कद्दू की वीडियो भी भेजांगे इंशाअल्लाह। तो बाकी दुआवां याद रखा करो, मेरे चैनल को लाइक सबसक्राइब करा करो। ठीक हो गया। और मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, ताकि मैनू मेरी वीडियो में जड़ा तुसीं भाईजान इतना करो कि ताकि मैं तरक्की कर सकां। ठीक है। बाकी दुआवां याद रखा करो, तुहाडे वीरां दे तावन नाल ही सारा सिलसिला चलना है भाईजान। ओके, अल्लाह हाफिज़।